एक जंगल में मुनमुनी चिड़िया रहती थी। उसका इस दुनिया में कोई नहीं था। ठंड आने वाली थी और उसके पास तो उसका घर भी नहीं था। वो ऐसे ही किसी न किसी पेड़ पर अपनी रात गुजारती थी और दिन भर घूमती थी। पर मौसम बहुत ज़्यादा ठंडा होने लग गया। तब एक दिन उसके पास कालू भैया उड़ते हुए आते हैं और बोलते हैं कि अरे मुनमुनी चिड़िया, तुम अपना घर कब बनाओगी? अब तक तो सबके घर बन गए हैं और कोई तुम्हें अपने घर में नहीं रखेगा। तुम्हें अपने लिए एक नया परियों के जैसा घर बनाना चाहिए, नहीं तो जंगल में उड़ने वाली लालची चुड़ैल तुम्हें भी उड़ा कर ले जाए।